যাহা কহে তা করে এটা বিগত দশ বছর তার রেকর্ড সে পূর্বরু সেই সংকল্প পত্র ওড়িয়া ভাষান্তর আপনার নিকটে পঞ্চাইবা এবং আপনার জরিয়া ওড়িশার সাধারণ লোক পাখে পঞ্চাইবা গাঁ পঞ্চাইবা এই যে কার্যক্রম হয়েছে সেই কার্যক্রমে মু আপনার স্বাগত জনাচ্ছি এবং দ্বিতীয় কথা হচ্ছে কিছু অপেক্ষা করছেন পরবর্তী সময় দলের যোগ দেবে তো তাকে আমি পরে জয়েন করাইবা প্রথমে মু অনুরোধ করবি উন্মোচন করিয়া বুঝাচ্ছি রাজ্য সভাপতি অনুরোধ করবি আমার আজ্ঞা দীপ প্রজ্বলন আগে তাহলে অনুরোধ করবি ভারত মাতাকে দীপ প্রজ্বলন করা এবং পরবর্তী সময় কার্যক্রম रिलीज कर दो एक इवेंट में हो जाए। हाँ ठीक है सतार दे दो
सीधा कर ঠিক আছে উইথ এ ফটোগ্রাফর এখন যা কহিলে করিয়া পড়ি ঠিক আছে লতাজি জুয়েলারি দুই সপ্তাহ আগে কই দিউ সমীর লাইনে লম্বা ভাষণ তো নাই লতাজি মনে বিজয়পাড়ি জনকু প্রধানমন্ত্রী গরিব কল্যাণ অন্ন যোজনা অধীনে আগামী পাঁচ বর্ষ পাই মাগণারে রাশন যোগাই দিয়ে গরিবঙ্ খাদ্য থাকু সুরক্ষিত রাখব জল জীবন মিশন বিশুদ্ধ পানীয় জল সহিত পিএম আবাস অধীনে ঋণমুক্ত গৃহ নির্মাণ সুবিধা প্রদান জারি রহব প্রধানমন্ত্রী যোজনা অধীনে মিলব নিঃশুল্ক বিদ্যুৎ শুল্ক বিদ্যুৎ আয়ুষ্মান ভারত আরোগ্য সমীর ভাই অনুরোধ করছি সমীর ভাই ওড়িয়ারে আমার কেন্দ্র সংকল্পত্র বিষয়ে দুই শব্দ কহিল ভারতীয় জনতা পার্টি ওড়িশা প্রদেশ তরফর সর্বভারতীয় স্তরের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদি দেশবাসী উদ্দেশ্যে যে নির্বাচনী ইস্তাহার যা আমি সংকল্পপত্র কৌছু তার আজি ওড়িয়া ভাষায় সাধারণ ওড়িয়া লোকঙ্কর বুঝবা যে মোদি গ্যারেটির কথা আছে উন্মোচন উৎসবরে উপস্থিত রাজ্যর সভাপতি মনমোহন সামল মহোদয় মঞ্চে উপস্থিত সাংসদ তথা ভারতবর্ষর জনাশুনা কিষান নেতা আম রাজ্যর প্রভারী বিজয়পাল সিং তোমরজি তাখানে উপস্থিত ছত্তিশগড়ের পূর্বতন মন্ত্রী বর্তমান বিধায়িকা রাষ্ট্রীয় উপসভানেত্রী লতা উসন্ডিজি আম সমস্ত প্রিয় পূর্বতন রাজ্য সভাপতি পূর্বতন কেন্দ্রমন্ত্রী সাংসদ জুয়েল ওরামজি সজ্জন ভাই এবং মো পাখে বসি গোলক মহাপাত্র রাজ্যের উপসভাপতি মো সামনে উপস্থিত সমস্ত গণমাধ্যমর সমস্ত প্রতিনিধিবৃন্দ মো সমস্ত আজ এ সংকল্পপত্র দুই হাজার চবিশর ওড়িয়া ভাষার উন্মোচিত উৎসবরে লোকার্পণ উৎসবরে সমস্ত ধন্যবাদ জনাওছি বন্ধুগণ আমি সমস্তে জানিছে বিগত দশ বর্ষ ভিতরে স্বাধীনতা পরঠার যে সরকার আজ প্রতিষ্ঠা হয়েছে যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী নেতৃত্বে
जो निर्वाचन इस्तहार प्रकाश पाए पूर्व भूली जाती एवं किछि किछि अंशरे काम करती पूर्ण मात्रारे काम होय ना किंतु ये जो विगत दस वर्ष मोदीजी नेतृत्व में देशवासी उद्देश्य जो संकल्प करनेशत भाग पूरण खाली जदि सम्यक भाव देखा से 370 35A ये कथा काश्मीर भारत बर्षर अविच्छेद्य अंग या प्रमाणित कर देखते से भाव आपण 500 वर्षर लड़ई में जो न्यायिक प्रक्रिय जो त्वरान्वित हो महाप्रभु रामचंद्र प्राण प्रतिष्ठा होती गत जानुआरी 22 तारीख में ये संकल्प भारतीय जनता पार्टी नुहे समग्र 140 कोटी जनता संपर्क ताकु पूरण करी जी गरीब महिला युवक एवं चाषी किसान भाई मान ये सर्वाग्रे जो जो कथा कहा पूरण ये पुस्तक माध्यम ये लिफलेट माध्यम आम आपण मानू जोगे दीचु तो से दृष्टि समाज प्रत्येक वर्ग जो कार्य ता 10 वर्ष भितर आम अनुभव कर आज से संकल्प भारत बर्षर 140 कोटी जनता उद्देश्य एवं ओडिशार 4.5 कोटी लोकों ओडिया भाषा रे समस्त बुझी पाइबा भाई शब्द से आज ये संयोजना आज मु आपण्यम आपको ओडिशा रे बहु भाव प्रचारित प्रसारित करने अनुरोध कर मोर वक्तव्य शेष करवाद आमर राज्यसभा सांसद आम राज्यर सहप्रभारी ओडिशार निर्वाचन प्रमुख विजयपाल सिंह तोमर जी अनुरोध करे उन्मोचित आज लिफलेट एवं पुस्तिका उन्मोचन अवसर में सी आम आमको 200 आम आगे रखे धन्यवाद। हमारे ओडिशा प्रदेश के यशस्वी प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय मनमोहन सामल जी और मेरे साथ इस चुनाव में सह प्रभारी के रूप में काम कर रही राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और पूर्व मंत्री रही वर्तमान में विधायक हैं ऐसी बहन लता जी, हमारे पूर्व में केंद्र में मंत्री रही वर्तमान में सुंदरगढ़ से सांसद थे ऐसे ही आदरणीय जो लोराम जी, पूर्व हमारे प्रदेश के अध्यक्ष आदरणीय समीर भाई और गोलक भाई गोलक महापात्रा जी प्रदेश के उपाध्यक्ष हैं और यहां पर उपस्थित सभी मीडिया के आदर के योग्य बंधु और बहनों, आप सबका अभिनंदन है। आज के इस उड़िया भाषा में अभी इसको जो मैनिफेस्टो केंद्र से जारी हुआ उसको उड़िया भाषा में आज यहां अवलोकन करने का कष्ट किया है और लीफलेट भी आज जारी किया गया है। 10 वर्ष पूर्व हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने जब शपथ ली थी और पार्लियामेंट में गए थे तो वहां पार्लियामेंट को शीश नवाकर एक प्रणाम किया था, एक बात कही थी, मेरी सरकार गांव को, गरीब को, युवा को, महिला को, किसानों को समर्पित सरकार है। और प्रधानमंत्री जो संकल्प करते हैं प्रधानमंत्री की गारंटी 100% सही होती है। 10 वर्षों में उन्होंने जो कहा अपने संकल्प पत्रों में उस सबको पूरा किया और पहले राष्ट्र इसलिए देश के इन 10 वर्षों में 25 करोड़ गरीब लोगों को गरीबी रेखा से ऊपर लाने का काम किया। विश्व की अर्थव्यवस्था में जब अटल जी ने छोड़ी थी तो भारत 11वें नंबर पर था और 10 साल यूपीए के चले तो 11वें ही नंबर पर रहा और मोदी जी के 10 वर्षों में 5वें नंबर पर आ गया है और अब संकल्प है कि हमारी अर्थव्यवस्था 27-30 नंबर पर आने वाली है। गरीब लोगों को 80 करोड़ को
5 किलो प्रति व्यक्ति प्रतिमा मुफ्त राशन दिया जा रहा है और इस संकल्प पत्र में है अगले 5 वर्ष तक वो जारी रहेगा। अब तक 4 करोड़ गरीब लोगों को प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत मकान दिए गए हैं, उड़ीसा में भी 30 लाख को दिए गए हैं और अब संकल्प किया है कि 3 करोड़ गरीब लोगों को और मकान दिए जाएंगे। अभी तक आयुष्मान भारत योजना गरीब लोगों के लिए 5 लाख तक का प्रतिवर्ष प्रति परिवार व्यवस्था है, अब इसको बढ़ा करके जो 70 वर्ष से ऊपर के हों, मध्यम आय वर्ग के हों, गरीब वर्ग के सबके लिए आयुष्मान योजना का विस्तार किया गया है। तो ये अभी मुद्रा बैंक से ऋण युवाओं को रोजगार, आज 1 लाख से ऊपर स्टार्टअप हैं जो सैकड़ों में थे यूपी के टाइम में, क्यों है? क्यों मोदी जी ने 10 लाख तक का मुद्रा बैंक का ऋण बिना किसी गारंटी के बैंकों से युवाओं को लेने के लिए दिया और अब उसको बढ़ाकर 20 लाख कर दिया गया है। बिना किसी गारंटी के 20 लाख तक का ऋण अपना कारोबार करने के लिए, स्टार्टअप के लिए वो दिया जा रहा, दिया जाएगा, ऐसा संकल्प प्रधानमंत्री जी ने किया है। साथ ही जैसा अभी समीर भाई ने कहा, पहले कहा था, हमारा शुरू से संकल्प रहा था कि हम सरकार में आएंगे 370 समाप्त करेंगे, 35A समाप्त करेंगे, CA लाएंगे, उसको पूरा करने के साथ साथ भगवान राम के मंदिर का रास्ता प्रशस्त करने का काम भी किया, आज भगवान राम उसमें विराजमान हैं। अभी हमने संकल्प पत्र में कहा है कि हम एक देश एक चुनाव, वन नेशन वन इलेक्शन, देश में यूनिफॉर्म सिविल कोड, इस सब के लिए भी आगे बढ़ेंगे। मोदी जी जो कहते हैं वो उनकी गारंटी है, 100% गारंटी है, वो करते हैं। तो इसके लिए इस संकल्प पत्र में देने का काम किया गया है। देश में 3 करोड़ लखपति दीदी अभी हर 1 करोड़ लखपति दीदी बनाने का काम किया है। ड्रोन के द्वारा वो किसानों को जो परेशानी होती थी, अब ड्रोन हमारी लखपति दीदी चलाएगी। 3 करोड़ को लखपति दीदी बनाने का लक्ष्य रखा गया है। साथ ही हमने बुलेट ट्रेन का विस्तार करना और करीब करीब जो ओलंपिक खेल हैं, जो अपने यहां जिस तरह से अभी पिछले आपने देखा होगा दुनिया भर में और जगह भी हुए थे, अपने देश में जिस तरह का वातावरण बना, तमाम राष्ट्राध्यक्ष आए, तो उससे पता चला कि भारतवर्ष का एक अलग इतिहास है। और प्रधानमंत्री जी ने कहा है हम नारी को, युवाओं को और श्रमिक वर्गों को, इनको बढ़ावा देने का काम किया, बढ़ाया भी है। हमारी महिलाओं के लिए 3 करोड़ महिलाओं को अब तक मातृवंदना योजना का लाभ मिला है, उसे आगे बढ़ाने का काम करेंगे। जैसे हर घर नल से जल जाने की योजना है, अब तक करीब 9 करोड़ घरों में गया है, तो उसको अच्छी तरह से और जारी रखने का काम करेंगे। जितनी योजनाएं हैं, चाहे वो गरीब को राशन देने के मामला हो, वो 5 साल तक आगे बढ़ा दिया गया है, और कैसे नारी सशक्तिकरण के लिए हमने 10 साल तक लटका पड़ा था, मोदी जी आए तो महिला शक्ति बंधन अधिनियम पास किया, आरक्षण देने का काम किया महिलाओं को। महिलाओं को जितनी भी कमीशन्ड ऑफिसर थे उनमें पहले महिलाएं नहीं जाती थी, उनका रास्ता साफ करने का काम किया, चाहे महिलाओं का मामला हो, चाहे युवाओं का मामला हो या किसानों का मामला हो, किसानों को आगे भी छूट जारी रहेगी। अभी तक जिस तरह से फर्टिलाइजर्स पर सब्सिडी दी जा रही है, ऑर्गेनिक फार्मिंग को बढ़ाने के लिए काम किया जाएगा, जगह जगह निचले स्तर पर प्रोसेसिंग के प्लांट लगेंगे, ये निचले स्तर पर, तो किसानों की भी चिंता करने का काम किया जा रहा है। हर क्षेत्र के लिए ये संकल्प पत्र है, बहुत विस्तार से इसमें दिया गया है, और मैं आप हमारे जितने देशवासी हैं, उड़ीसा प्रदेश के प्रदेशवासी हैं, उन सबको बहुत शुभकामनाएं देता हूं। ये संकल्प पत्र हमारी सरकार आएगी तो निश्चित रूप से
केंद्र की सब योजनाएं उड़ीसा प्रदेश में भी लागू होंगी, क्योंकि उड़ीसा प्रदेश में आयुष्मान भारत योजना लागू नहीं है। यहाँ की माइग्रेंट लेबर है, बाहर जाती है, यहाँ के हमारे बहन भाई बाहर जाते हैं, बीमार हो जाते हैं, तो यहाँ की जो स्टेट की योजना है उसका लाभ उन्हें नहीं मिल पाता। आयुष्मान कार्ड का मतलब अब तक 13 करोड़ को मिला है, तमाम देश में जहां भी जाएंगे वहां उसका लाभ मिलेगा। तो इसको विस्तार करने का काम किया, अब तक गरीब लोगों को था, अब मध्यम और उच्च वर्ग के लोगों को भी इसमें शामिल करने का काम किया गया। बहुत बहुत धन्यवाद। आज ये उन्मोचन अवसर रे हमरो निर्वाचन इस्ताहार संकल्प पत्र नाम रे प्रधानमंत्री को उपस्थिति रे हम राष्ट्रीय सभापति शीर्ष नेतृत्व गृहमंत्री अमित शाह प्रतिरक्षा मंत्री राजनाथ जी जे कमिटी रे चेयरमैन थिले अर्थमंत्री सीतारमण समस्त उपस्थिति रे जो संकल्प पत्र उन्मोचन होता ये उन्मोचन अवसर रे प्रधानमंत्री कही आम युवक महिला कृषक एवं गरीब या पर गुरुत्व दबु ये 5 वर्ष जो संकल्प पत्र रे ये विषय को गुरुत्व दिया जो कथा विजयपाल सिंह तोमर जी एठी आम आगे रखुले एवं स्पष्टतार सहित ये संकल्प पत्र होती आमे विगत 10 वर्ष भितर दुई थर जो संकल्प पत्र आम कर 2014-19 यशस्वी प्रधानमंत्री नरेन्द्र भाई मोदी नेतृत्व जो सरकार भारतवर्ष होता सी गोटी गोटी संकल्प पत्र को कार्यकारी कर सफल होती से भारतीय जनता पार्टी ओडिशा प्रदेश तरफ आम समस्ते अभिनंदन जनाऊु धन्यवाद जनाऊु एवं कृतज्ञता ज्ञापन करकल्प पत्र संकल्प को लेकिन जो विश्वास और विश्वसनीयता सी 140 कोटी लोक भितर निर्माण कर 4.5 कोटी लोक से प्रभावित होणु ये संकल्प पत्र समस्त ग्रामांचल को जाऊ ओडिया भाषा जाऊ ये विषय आम युद्ध कालीन भितर ये कार्य कर समर्थ हो जो ओडिशा प्रदेश जो टीम समस्त को मु अंतकरण धन्यवाद एवं ये कामरे समीर भाई को अन्य माने जो माने एथरे पूरा पूरी निजुक सामिल करथिले समाने धन दिलीप मल्लिक ताको टीम पूरा एथरे कामरे लागी थिले ताको समस्त को अशेष अशेष धन्यवाद एवं ये लोकों पाखे पहुँचवा फर्स्ट फेज इलेक्शन ओडिशा रे फोर्थ फेज रु आरंभ हो गोटे फेज इलेक्शन भारतवर्ष सरला जेभली भाव में लोकंर मत जना पड़ी लोक जमी अकुंठ चित्तर जमती बिना दिवदार निजर संकल्प पत्र को संकल्प नहीं साधारण लोक मैंने भोट दबा आरंभ कर प्रथम राउंड भोट रु जो प्रमाणित निश्चित भाव यशस्वी प्रधानमंत्री तृतीय थर पर भारतवर्षर दायित्व केवल ने सी जो विषय कही कार्यकारी करे से गरीब कल्याण योजना टू आरंभ कर भारतवर्ष चाषी आरंभ कर सबुठ ओडिशा आम जो शस्य भंडार हम तेरे बेनिफिटेड हम लखपति दीदी बेनिफिटेड हम प्रधानमंत्री आवास योजन बेनिफिटेड हम कृषि भित्तिक शिल्पर बेनिफिटेड हम एवं जलसेचन व्यवस्था बेनिफिटेड हम कोल्ड स्टोरेज शीतल भंडार बेनिफिटेड हम एवं आमर शिक्षा नीति कारण ओडिशा रे जो वैप्लविक परिवर्तन आसीबो सेतिरे प्रभावित हो एवं आज स्वास्थ्य सेवा क्षेत्र में आम जो इंफ्रास्ट्रक्चर करने को ओडिशा जो पछरे अच्छी ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर विषय जो पदक्षेप से नहीं केवल रास्ता इलेक्ट्रिक रोडवेज वाटरवेज नुहे सबू एस्पेक्ट मेडिकल कॉलेज टू यूनिवर्सिटी आरंभ जो इंफ्रास्ट्रक्चर एथिरे ओडिशा बहुत लाभवान हो तेणु ये 5 वर्ष ओडिशा रो सामग्रिक विकास हम सांस्कृतिक राजनैतिक आर्थिक सब विकास हम तेणु आम समस्ते आज पुनर् यशस्वी प्रधानमंत्री नरेन्द्र भाई मोदी एवं राष्ट्रीय सभापति शीर्ष नेतृत्व अमित शाह जी
एवं राजनाथ सिंह पूरा टीम को आम ओडिशा धन्यवाद दौचु। ये ओडियार लिफलेट संक्षिप्त अच्छी डिटेल बही रे अच्छी जो पुस्तिका से बही समस्ते जो डिटेल को जीवे से बही आज जो मैंने संक्षिप्त पढ़े लिफलेट एभली दुई प्रकार व्यवस्था कराई तेणु समस्ते आम एक अध्ययन करवा पढ़ा बुझा नॉलेज इज पावर पढ़ले ज्ञान हम आम समस्ते ये कथा को जानवा उचित जे सरकार विगत दिन में जहा जा संकल्प आगामी दिन में जो संकल्प कर विश्वास रखी आज ये बैठक को आम ये जगार समाप्त करूँ। सज्जन भाई को कह से धन्यवाद अर्पण करे एवं अन्न्य कार्यक्रम आगे ने सरोज भाई डाक दिलीप भाई कौटे दिलीप भाई टी दिलीप भाई धन्यवाद से दुई शब्द कही दिं ठीक सरोज सरोज भाई दिलीप भाई को टीम को भी धन्यवाद जनाऊ परिश्रम बल संपन्न होते शीघ्र सुंदर प्रकाश आज यही कार्यक्रम विश्राम पर्व किसी बंधु आूर कराहानी एवं से दल में सामिल है सरोज भाई डाक सरोज भाई सरोज भाई तो नहीं है ना पंद्रह मिनट गैप दे दिं ट्रेन कराओगे ये जान करा देंगे जिला पंचायत प्रेसिडेंट जो आए गीता गीता करा दो करा गीता बता दो उत्तरीय कार्यक्रम समस्त पहुंचे ना चले बात कर लेंगे बात करेंगे जो जिला के सभापति छोड़ के चले गए वो जिले का एक सभापति मनोनीत कर दो और मंडल अध्यक्ष जो गए हैं उनकी जगह मंडल अध्यक्ष बना आज कर दो अब तो एक घंटा है ना अब तो यहाँ छोड़ेंगे एक डेढ़ बजे कितना बज जाएंगे डेढ़ दो बजे जाएंगे तो घंटा ढाई घंटा का रास्ता है दो घंटा मैक्सिमम अब जिन्हें जो रोक रखा है पता तो बंटे समझ ये सूचना तो देनी पड़ेगी ना ये सूचना देनी पड़ेगी ना ज्वाइन करा रहे हैं नहीं होता है कि अभी 10 मिनट में कर रहे हैं बोल दिया लेकिन अभी समय रहेगा मतलब अभी करा देंगे ज्वाइन सर बताना पड़ेगा मीडिया बोल दिया कि 10 मिनट के बाद हम कर रहे हैं वो हम जाके भी 10 मिनट के बाद आगे कर सकते हैं लेकिन समय रहेगा बताया कि रेडी है तो अभी सारे लोग बताएंगे तो अभी कर दस पंद्रह मिनट में आएगा बारह नहीं भेजन नहीं प्रसन्न परसन और हमारा महिला जो जनरल सेक्रेटरी वो भी आ रहे हैं।